में क्या है, ये ड्रेन सिस्टम है, ठीक है ना। सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में ड्रेन सिस्टम कैसे काम करता है उसके बारे में जानेंगे। सबसे पहले इसमें दो टब होते हैं आपका, एक होता है वॉश टब और दूसरा होता है स्पिन टब, यानी कपड़े धोने वाले टब को हम जानते हैं वॉश टब के नाम से, जिसमें कपड़े धोए जाते हैं, और जिसमें कपड़े सुखाए जाते हैं उसको किसके नाम जानते हैं, स्पिन टब के नाम से जानते हैं। अब इसमें का ड्रेनिंग सिस्टम यानी पानी निकालने का सिस्टम हमको समझना है कि पानी कैसे निकलता है, ठीक ना। तो देखिए इसके अंदर जो होता है पानी को निकालना तुरंत नहीं होता, क्योंकि इसके अंदर कपड़े धोए जाते हैं, इसमें पानी जब होगा तभी कपड़े धोए जाएंगे। तो करते क्या है, जब हम ये आपका जो वाल्व लॉक होता है, जब हम इसमें पानी भरते हैं, यानी कि वहाँ पे जो वॉश टब फिल करते हैं तो पानी इसमें गिरता है, पानी भरना स्टार्ट होता है। पानी जब भरने की जो क्रिया होती है यहाँ से लेकर पूरा यहाँ तक बढ़ता है, अगर इसके ऊपर जाता है तो ओवरफ्लो क्या हो जाता है, सीधा आपका बाहर निकल हो जाता है, ठीक ना। बाकी इसमें जब पानी भर जाता है, जब कपड़े धुल जाते हैं, इसके अंदर जो पल्सेटर चलता है, कपड़े धुल जाने के बाद पुनः क्या होता है, पानी को हमको निकालना होता है। यहाँ दिख रहे फिल्टर है ना, ये जो फिल्टर दिख रहा है इसका काम क्या होता है, यानी कि अगर कीमती वस्तु कोई पानी पॉकेट में है तो वो पानी के साथ बाहर नहीं जाएगा, जाली नुमा बना दो, जिससे कीमती जैसे चैन हो गया, सिक्के हो गए, नोट वोट हो गए पॉकेट में, अगर बाई चांस पड़ गया है और धुल जाने के बाद वो बाहर नहीं गिरती। इसके लिए क्या लगा होता है आपका, इस तरीके का जाली नुमा एक बना होता है वॉशिंग मशीन के जस्ट बिल्कुल नीचे, तो केवल गंदा पानी ही बाहर आता है, बाकी कोई चीज बाहर नहीं आ जाती। इसका लिंट फिल्टर काम क्या होता है, कपड़ों के अंदर की जो गंदगी होती है उसको अपने अंदर समाहित करने का ये काम करता है। तो जब हमारा कपड़ा धुल जाता है तो ये बिल्कुल ऊपर इसका जो ये आप दिख रहा है ना, ये वायर, ये क्लच वायर के तरीके से होता है, यहाँ पे लगा होता है एक स्विच स्लाइड है, जब इसको हम स्लाइड करते हैं तो ये वायर टाइट होता है, और ये क्या होता है, ये देखिए ये ऐसे हो जाता है, दिखा रहे हैं, ये सीधा यहाँ आ जाता है, समझ में आ रहा है। और ये लाइन क्या है, बिल्कुल खुल जाती है, जब खुल जाती है तो पूरा पूरा जो पानी है सीधा ड्रेन हो जाता है, ठीक है। पुनः जब हम इसको इधर स्लाइड करके इधर लेके आते हैं तो ये टाइट होता है, और ये पुनः क्या हो जाता है, यहाँ आके ये लॉक हो जाता है, ठीक है। तो इसमें आगे ये लॉक हो जाता है, जिससे पुनः जब पानी भरते हैं तो फिर भर आता है, ठीक ना। लेकिन स्पिन में क्या होता है, केवल कपड़ों के अंदर का पानी निचोड़ने का काम किया जाता है। तो पानी जब निचोड़ते हैं तो क्या करते हैं, कपड़ों को सुखाता है ना, तो पूरा पूरा जितना भी पानी निकलता है सब निकलकर सीधा ऐसे होते हुए ड्रेन में आ जाता है, और ओवरफ्लो का जो पानी है ड्रेन में आता है। इसका फायदा कि अगर ये ना लगा हो, तो अगर ये नहीं लगा हो तो कब इसमें पानी भरेगा तो भर के फिर बाहर भी गिरने लगेगा, ठीक ना। इसलिए इसको लगाना, वो जो ड्रेन से पूरा का पूरा पानी क्या होता है सीधा बाहर निकल जाता है, ठीक है ना। तो इतना इसमें सिस्टम होता है ड्रेनिंग का। प्रैक्टिकली देख लेते हैं, स्टॉप कर लो ऊपर क्लिक। इसमें देख लीजिए आपका, इसमें क्या होता है, जो नल का पाइप आता है इसके अंदर क्या होता है, लगाया जाता है, ठीक ना। तो इसमें हम पाइप लगाते हैं, उसके बाद से देखिए यहाँ पे इसको जो हम इधर करते हैं तो यहाँ पे होता है वाश टब फिल, यानी कि वो इस वाले वाश टब में पानी गिरता है, जब हम इधर लेके आते हैं तो स्पिन और यानी कि इसमें पानी गिरता है फव्वारे के रूप में, ठीक ना। इधर आप देखिए वाश रैन से इस पे कपड़े धोए जाते हैं, जब इधर हम क्लिक करते हैं तो ड्रेन हो जाता है, यानी कि पानी क्या हो जाता है, गिर जाता है। पानी का यहाँ लेवल होता है लो, मीडियम, हाई, देख रहे हैं ना। तो यहाँ से हम पानी का लेवल इस तरह सेलेक्ट करते हैं, जब लो पे करेंगे तो पानी धीमे गति से गिरेगा, जब मीडियम पे करेंगे तो पानी जो होगा मीडियम गति से गिरेगा, और जब हाई पे करेंगे तो पानी का जो लेवल होगा बिल्कुल हाई होगा, ठीक ना। तो इस तरीके से होता है। अब देखिए यहाँ पे आपका ये जो दिख रहा है ना, ये वाला सिस्टम बता दे रहे हैं, ये जो आपका दिख रहा है ये लिंट फिल्टर है, जो हम गंदगी होती है इसके अंदर क्या होती है, एकत्रित हो जाती है, ठीक ना। हटाइए इसको थोड़ा सा। इसके बाद से देखिए यहाँ पे जो आपका दिख रहा है ना, ये पाइप, ये ड्रेन वाला पाइप है, ठीक ना। ये ड्रेन वाला क्या है, पाइप है, रहने दो उसको, भर जाता है जो ये ड्रेन वाला पाइप है, अंदर लगा देख लीजिएगा। तो जब ये पानी इसके ऊपर जाएगा, थोड़ा सा साइड हो देख लीजिए, आप भी देख लीजिए, जो यहाँ से जब पानी इसके ऊपर जाएगा तो सीधा निकल के कहाँ जा जाएगा, बाहर ड्रेन हो जाएगा, ठीक ना। अभी मैं इसको दिखाऊंगा। हाँ, और ये देखिए आपका ये दिख रहा है ना, ये हाँ ये आपका स्पिन टब है, ठीक ना। ये वाला टब स्पिन टब है, और ये जो मैं अभी दिखाया हूँ ये वाला पाइप, ये वाली पाइप थी, ठीक ना। इसी पे एक जाली नुमा बना होता है जो कि निकाल दिया गया इस समय। तो ये है, इसको थोड़ा सा बाहर रखिए, स्टॉप कर लो। ये आपका देखिए इधर मोटर हो गया, ये इसके नीचे से मोटर दिख रहा है ना। हाँ। ये इसके नीचे मोटर होता है, इस पे ये आपका बिल्कुल जो डायरेक्ट होता है ना, यहाँ पे ये वाला, इस पे स्पिन ड्रम कसा जाता है, ठीक ना। और ये जो आपका दिख रहा है, देखिए यहाँ से पानी ड्रेन होकर, जो छिद्र दिख रहा है यहाँ से पानी ड्रेन होकर क्या हो जाता है, सीधा निकल जाता है। और ये जो आपका दिख रहा है ये वाला, इस पे पल्सेटर लगाया जाता है, ठीक ना। इसी पल्सेटर लगाया जाता है, और इसी में एक जाली नुमा बना होता है, जो अभी तो जाली निकल चुकी है, इस पे जाली इस तरीके से, इस पे जाली, इसमें लॉक होता है जाली का सिस्टम, ठीक। तो यहीं से जाली आपका लगा होता है। देखिए ध्यान से, ये देखिए यहाँ पे आपका, अब इसमें ड्रम पहचान लीजिए पहले। ये जो आपका है ये वाश ड्रम है, और ये जो है आपका स्पिन ड्रम है। अब देखिए वाश ड्रम में होता क्या है, ये वाली जो पानी जो होती है दिख रहा है ना, यहाँ से पानी आता है, ठीक है। तुम इधर आ जाओ जी बाबूलाल, वहीं रहो इधर के लिए। अब देखिए ये जो आपका है, ये देखिए यहाँ ध्यान से,
ओवरफ्लो वाल्व है जो मैं दिखा रहा था। पानी जो एक्स्ट्रा होता है तो इसमें से गिरता है और इसमें से आगे देख रहे हैं सीधा यहाँ आ जाता है। सीधा यहाँ आएगा तो ये बिल्कुल खाली है, पानी इसमें से क्या आ जाता है, सीधा गिर जाता है, ठीक ना। अब वहीं पे जब हम यहाँ जाएंगे यानी कि स्पिन वाला, देखिए स्पिन ड्रम का ये वाला है, दिख रहा है ना, ये वाला सिस्टम इधर से निकोटिन बाबुलर दिख रहा है ना यहाँ से, तो ये वाला सिस्टम यहाँ सीधा पानी क्या हो जाता है, सीधा बाहर आ जाता है। यानी कि जब इसका पानी सीधा बाहर निकल जाएगा, इसका पानी सीधा बाहर निकल जाएगा। और ये वाला है आपका ड्रेन वाल्व, इसमें लगा होता है एक वाशर, ठीक ना। इसको हम निकाल के अभी दिखाते हैं। स्टॉप, एक मिनट रहने दो सर। देखिए इसको निकालने हम दिखा रहा हूँ, निकालने जो तरीका होता है बिल्कुल आसान होता है। इसको दबाते हैं इस तरीके से हल्का सा, फिर इधर इस वाले को भी दबाएंगे हल्का सा, और इसी तरीके से इस वाले को भी हल्का सा दबा लेंगे, और इसको भी। तो हम सबको बिना दबाए ये निकलेगा नहीं, ठीक ना। तो ये लॉक होता है एक्चुअली, देखिए निकल गया ना। अब देखिए ध्यान से, ये इस तरीके से निकल जाएगा, ये दिख रहा है ना। देखिए अब ये कैसे काम करता है इसको समझ लीजिए। ये स्प्रिंग इसके अंदर होता है, ध्यान से देखिएगा, ये स्प्रिंग इसके अंदर होता है और ये इस पे इस तरीके से सेट होता है, ठीक ना। और देखिए जो यहाँ पे एक हमारा क्लच वायर लगता है, जो मैं वायर अभी दिखा रहा था, ये वाला दिख रहा है ना, ये वाला वायर, ये वाला वायर इसी में इसमें लगा होता है, छिद्र दिख रहा है, ये वाला दिख रहा है ना इसमें। और ये होता क्या है, देखिए ध्यान से, ये यहाँ पे बांधा गया होता है, इसमें से बांध कर वायर को इसमें से निकाला गया होता है, ठीक ना। और ये कहाँ होता है, इसके अंदर इस तरीके से फिट, इसको फिट करने के लिए बस इसको हम राउंड घुमाते हैं, देखिए कैसे फिट होता है। इस तरीके से घुमाएंगे, इसके अंदर ये आराम से चला जाता है। इसके बाद करते क्या, देखिए ये इस तरीके से इस पर डाल दिया जाता है, ठीक ना। अब देखिए ये हो गया। अब करें क्या, ये इस तरीके से फिट हो जाता है। जब हम उसी वायर को खींचते हैं तो ये होता क्या, देखिए ड्रेन होता क्या है, ये आराम से इस तरीके से नीचे बैठ जाता है। जब ये नीचे बैठता है तो ये वाल्व खुल जाता है, जब ये ऊपर जाता है तो लॉक हो जाता है, ठीक ना। तो इस तरीके से इसमें काम करता है, देख रहे हैं ना, ऐसे होता है। जब ये इसको हम खींचते हैं तो ये क्या हो जाता है, ये इस तरीके से लॉक हो जाता है, यानी कि ऊपर आ जाता है और ये खुल जाता है। जब खुल जाता है तो पानी इसका गिर जाता है। पानी इसमें भरना यहाँ से स्टार्ट होता है, ठीक ना, याद रखिएगा। पानी यहाँ से भरना स्टार्ट होता है और यहाँ तक भरता है, इसके बाद आपका ओवरफ्लो होके इसमें से आ जाता है, ठीक ना। ज़्यादा पानी होगा तो गिरने लगेगा। और इधर का कैसे आएगा, ये लॉक है, बस इससे कोई मतलब नहीं, ठीक ना। ये सब लॉक हैं, ये सब एक लॉकर बनाए गए हैं। ये मोटर इसमें लगा होता है, हाँ, ये पट्टे पे चलता है। ये सब सिस्टम वायरिंग बताएंगे तो बताएंगे, ठीक ना। तो ये आपका पट्टा होता है, ये मैकेनिज्म लगा हुआ है, उस हिसाब से चलता है। चलिए इसको लगाने का तरीका देख लीजिए, बहुत आसान होता है। आराम से इसको फिर से वापस ऐसे हम इसमें क्या करते हैं, लगाते हैं, और लगाने के बाद देखिए ये इसको सटीक बैठा लेंगे इसी जगह पे, इसका जो और ऊपर कहीं से रुक रहा होगा ना। हाँ देखिए, अगर सही से नहीं बैठेगा तो ये लॉक नहीं होगा। देखिए लॉक करने का बिल्कुल आसान तरीके से हम इसको लॉक कर लेंगे इस तरीके से, जैसे हमने निकाला। ये लॉक हो गया ना चारों तरफ से, देखिए लॉक हो गया। लॉक होने के बाद यहाँ पे दो नट होते हैं, नट को कस लेते हैं और यहाँ से वायर ले जाकर सीधा इस तरीके से पहुँच जाता है, ठीक ना। ये देखिए यहाँ पे आपका एक स्पिन के लिए जो हमने बताया था क्लच वायर यहाँ पे लगता है, इसका सिस्टम यहाँ जाता है। जब इस खोलते हैं तो लॉक हो जाता है, ठीक ना। तो ये पानी वाला सिस्टम समझ में सबको आ गया ना, इसमें कोई प्रॉब्लम। इधर आपका इधर इस साइड में ये जो होता है मोटर दिख रहा है ना, ये मोटर आपका होता है वाश मोटर, ठीक ना। और इधर साइड में आएंगे, इधर साइड में नीचे दिख रहे हैं ये वाला, ये होता है स्पिन मोटर। तो दो प्रकार के आपके मोटर इसमें लगे होते हैं, ठीक ना। आ जाएगा, सबका आ गया। देख लीजिएगा, लास्टली मिल जाएगा सबका फोटो। चालू करो, चालू है। यदि वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। बस बंद कर दें।